कार में आ रहे थे, पीछे बैठे थे हम। हाँ। तो हमें ना भीड़ ने घेर लिया था, पूरा क्राउड हो गया था। तो एक फैन बहुत जो जिद्दी होता, तो वो ऐसे विंडो पर आ गया और मैं विंडो की साइड सर फट रहा था, है ना। हाँ। होता ना, एक भीड़ में से निकल गया किसी काम से। तो वो आया और वो कह रहा गाड़ी चल रही है हल्के हल्के, ड्राइवर भी खून खोला पड़ा उसका कि भीड़ हट नहीं रही। और शीशे पे आके कह रहा, जैन भाई एक गाली बक दो, एक गाली बक दो। तो मैंने शीशा खोला पे हट जा। अरे मजा, पागल हो गया पागल। हम अबे कह रहे सीरियसली कह रहा हूँ हट जा, और ऐसे भी दे दो एक किसी दोस्त को। उसका दोस्त भी कह रहा हाँ मुझे दे दो, मुझे